अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ सब फ्रेंड खैरियत से होंगे। आज डोंकी पंप पे बात करेंगे। ये इसका पंप है। ये बोकी बिल मुकम्मल ख़त्म हो चुके हैं। ये वाल इसके टूटे हुए पड़े हुए नज़र आ रहे हैं आपको। ये इसकी बोकी नहीं डाल दी गई और इसका लेवल चेक करेंगे। ये इसकी अपनी जगह पे मुकम्मल सेटिंग है बोकियों की। ये देखें, बोकी ज़्यादा बाहर भी नहीं आनी चाहिए, दोनों सेटों से बराबर है। ये इसकी सील भी नहीं डाल दी गई। इसमें अब ये इसकी प्लेट है। ये प्लेट बिल्कुल ठीक है इसकी। इसमें पानी डालेंगे, क्या लीकेज है या नहीं इसको चेक करेंगे पानी डाल के। ये इसमें चिकन नट की जगह से पानी भी लीक होने का ख़तरा होता है। इसमें डोरी डालनी पड़ती है। ये देखें, ये पानी डालने का फ़ायदा पहले से ये इसकी लीकिंग का पता चल चुका है। ये इसमें लीकिंग है। इसमें ये डोरी डालेंगे। ये इसमें जो पानी एक्स्ट्रा बाहर से आया, ये डोरी है, इसको डालेंगे और इसकी लीकिंग को बंद करेंगे। ये डोरी डालेंगे और साथ आपको सिखाएंगे। ये इसकी जो डोरी है लीकिंग को बंद करती है। इसमें सही तरह से इसको बिठाएंगे और इस पे जो आपका नज़र आ रहा है ये नट है, इसको भी टाइट करेंगे और इसकी लीकिंग को मुकम्मल बंद करेंगे। यहाँ से पानी लीक होता है और इस लीकिंग को मुकम्मल बंद करके टेस्टर ये पेचकस की मदद से डोरी के अंदर घुसाएंगे। ये डोरी अपनी जगह पे बैठा दी गई। इसको जो काबला है इसको टाइट करेंगे। ये नट है, ये इसको टाइट करेंगे चाबी की मदद से। इसकी शाबट को चेक करेंगे, ये सख्त तो नहीं आ रही है, ये मुकम्मल ठीक है अपनी जगह पे। इसमें अब पानी डाल के चेक करेंगे क्या इसमें लीकिंग है या नहीं। इसकी लीकिंग ये देखें मुकम्मल बंद हो चुकी है। ये देखें पानी नहीं आ रहा है इसमें, ये मुकम्मल बंद हो चुकी है लीकिंग। और इसकी प्रेशर को चेक करेंगे क्या बोकी अपनी जगह पे ठीक है। ये देखें, ये शावट और बोकी मुकम्मल ठीक है अपनी जगह पे। ये इसके वाल है। ये वाल है इसकी, ये प्लेट है, ये इसकी सीधी सेट है, ये सीधी सेट है। ये इसका लॉक उतारेंगे और ये वाल है, ये सीधी सेट है वाल की, ठीक है। इसमें अक्सर हेल्प किया करें, इसके साथ जो एक्स्ट्रा पार्ट लगा होता है इसको हटा दें। ये जो है ना वालों को काफ़ी इसमें मसला बनता है, वाल फंस जाते हैं, इसकी वजह से प्रेशर नहीं बनते पानी खींचने में मोटर का। ये इसकी वाल डालने का तरीके है। ये इस पर लॉक लगाएंगे, ये इसका लॉक डालेंगे और ये वाल लगाने का तरीका है। आप जल्दी से जो बाकी वाल हैं उनका लगाएंगे। ये इस लॉक को अच्छी तरह से बैठाएंगे। ये इसको लगाने के बाद चेक किया करें ये अपनी जगह पे ठीक है। ये बाकी वाल को जल्दी जल्दी से डालेंगे। ये देखें, इनको चेक करेंगे ये फंस तो नहीं रहे। ये इसके जेन को लगाएंगे। ये प्लेट ऊपर रखेंगे। ये इसकी सीधी सेट आ गई इन वाली, ये आउट सेट आ गई। ये वालों को चेक करेंगे या फंस तो नहीं रहे।
ये इसकी दूसरी किट का भी लगाएंगे। ये वाल मुकम्मल तरह से अपनी जगह पे ठीक है, आज़ाद हैं और किट के साथ टच ना हो। ये इसकी ढक्कन को लगाएंगे ऊपर। ये जंग से भरा हुआ है, इसको भी सफा करेंगे। ये काफ़ी पुराना पंप है, ये जंग लगने की वजह से काफ़ी ख़राब भी हो चुका है। इसको साफ़ करेंगे और इसका जो कचरा है, ये देखें कितना कचरा इससे निकला है। ये मुकम्मल साफ़ होने के बाद इसको लगाएंगे। इसको अपनी जगह से लेवल करके इसके काबलों को भी लगाएंगे जल्दी से। इसके पोस्टर को चेक करने के चेक कैसे ठीक है, ये ना आपको दिखाने की कोशिश करूँगा। ये देखें, ये हाथ की गिर का कैसे खींच रहा है। ये इसका प्रेशर बिल्कुल अपनी जगह से ठीक है। ये मुकम्मल ठीक हो चुका है। तो वीडियो अच्छी लगी, वीडियो को लाइक भी किया करें और चैनल को जरूर इसी में रिलेटेड को ज़रूर सब्सक्राइब करें। ये मुकम्मल पंप को रिपेयर करने का तरीका है, मुकम्मल वीडियो है।